मेरे बोल में है दमक। मेरा हेडफोन टूट जाएगा। क्या लिख रहे हैं ये लोग? मैं सिद्धू वाला सच लिखूं, ना डरा ना रुका, बोलेगा लेमन चक्रा झूठ का। मैं नहीं तो ठोका हथियार नहीं पर शब्द मेरे तीर जैसे। सिस्टम के कान चिड़े दे, जमीर के शीशे तोड़ दे वैसे ही। अभी तो शुरू किया, अभी तो माइक पकड़ा है। गांव का छोरा जब बोलता है सच ही सच भड़का है। कॉपी नहीं किसी की, ये मेरा अपना राग। झूठ का जाल काट दूं ये सावन का। मैं हूँ सावन लेमन, यूपी के छोटे गांव का बेटा, सीधा सच्चा सच्चाई वाला रैप देता। अगर सिस्टम नहीं सुनता तो आवाज बढ़ानी पड़ेगी, गरीब की रूह जगानी पड़ेगी, तभी तो दुनिया बदलेगी। बोलो रूह जगानी पड़ेगी, जगानी पड़ेगी।